गाइस वेलकम टू माय चैनल अनबॉक्सिंग जोन। आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं गाइस एक ईयर प्लग। गाइस ये हमारा ईयर प्लग गाइस। तो गाइस ईयर प्लग के ऊपर में गाइस ये रहा इसका बिल, ये क्यूआर कोड स्कैनर। यहाँ पे इसके बारे में कुछ गाइस दिया हुआ है और यहाँ पे इसका कुछ ब्रांडिंग है। ये रहा इसका ब्रांडिंग। यहाँ पे गाइस लिखा हुआ है S82.5 लिखा हुआ है गाइस। और इसमें गाइस कुछ शॉपिंग एड्रेस है गाइस, मेरा नंबर है गाइस। और यहाँ पे कोड कलेक्टिंग अमाउंट 169, लेकिन गाइस मैंने दिया है 180, उनके पास चेंज नहीं था। और ये क्या कैसे आता है गाइस, ये कुछ चलिए गाइस करते हैं इसे अनबॉक्स। ये गाइस काफ़ी टाइट है इसका पैकेजिंग, तो काफ़ी गाइस अच्छी है इनकी, काफ़ी अच्छी पैकेजिंग है, देख सकते हैं आप गाइस। ये खुल गया गाइस। इसके अंदर एक हमारा ये प्लग गाइस। इसके बाद गाइस अंदर से गाइस ये पता चल रहा है ये गाइस। तो चलिए हम इसे भी निकाल के देखते हैं गाइस ये कैसा है। गाइस इसे निकालने के लिए मैं कुछ साफ चीज़ ले लेता हूँ गाइस। इसे कट करने के लिए ब्लेड सबसे अच्छा चीज़ है गाइस। चलिए हम ब्लेड से इसे कट कर लेते हैं। ये गाइस पूरा पैकेट ही कट हो गया, हम इसे ऐसे निकाल लेंगे। ये खुल गया गाइस। आप देख सकते हैं गाइस ये वाइट कलर का पीछे ब्लैंक है गाइस इसमें। तो गाइस ये पूरा निकल चुका है गाइस। इसके ऊपर में टेप है, ये गाइस नहीं हटेगा। गाइस चलिए हम इसे खोलते हैं। गाइस यहाँ से वॉइस है, ये गाइस हमारा पूरा बिल है गाइस। ये गाइस हमारा पूरा बिल है गाइस, देख सकते हैं। यहाँ पे गाइस उनके ब्रांडर का साइन है यहाँ पे, ब्रांडर का। चलिए गाइस इसका हम क्या करेंगे, रखते हैं इसे साइड में। और ये हमारा गाइस प्रोडक्ट। चलिए गाइस इसे करते हैं बॉक्स। इसे भी गाइस हम कट करेंगे ब्लेड से। ये हो गया गाइस कट, ये हो गया गाइस यहाँ प्रोडक्ट। गाइस आप देख सकते हैं कैसा ये चिपका हुआ है। चलिए गाइस हम इसे निकाल लेते हैं। बस हो गया बस इतना ही सही है। पतला पैकेट है, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। अभी देख सकते हैं क्वालिटी, अभी कितना बेकार क्वालिटी है इसका। देख सकते हैं कितना बेकार क्वालिटी दिया गया है। ये मुझे तो क्वालिटी अच्छी नहीं लगी, बट गाइस प्राइस भी तो कम है ना। अच्छा लगा है गाइस, इससे जाना नहीं चाहिए गाइस। मैं आपको इसका वो दिखाता हूँ गाइस, ऑडियो कैसा है। ये यहाँ पे गाइस क्लिप भी है, क्लिप भी दिया गया। ऑडियो में गाइस इसका अब ऑन करूँगा तो इसका आवाज़ आएगा। तो गाइस अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं गाइस वो इस ईयर प्लग की है गाइस। तो गाइस क्वालिटी कैसा है गाइस वो तो आप ही जानिएगा गाइस, तो मैं तो अभी सुन नहीं सकता। तो गाइस थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, नोटिफिकेशन